अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं अहमद फराज और रहता हूं अबू धाबी में। तो जैसा कि आपको पता है कि अगले 5 महीने में मैंने सोशल मीडिया से आईफोन 16 प्रो मैक्स परचेज़ करना है। उसका आज है डे 17। तो डे 17 हम आए अबू धाबी की हम मुसफ़ा में दलमा मॉल में स्पेशल चाय पीने के लिए। तो चाय एंजॉय की दोस्तों के साथ, अबू धाबी का प्यारा सा वेदर एंजॉय किया। आप भी इसी तमाम प्यारे से वेदर में प्यारी सी चाय के साथ प्यारा सा फॉलो और सब्सक्राइब लाजमी करिएगा। डे 30 में हम अपनी फर्स्ट मंथ की तमाम इनकम रिवील करेंगे। तो डे 18 के लिए चैनल को सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलिएगा। आपकी सपोर्ट और आपके प्यार का बहुत शुक्रिया।